राम राम भैया। राम राम भैया। भैया क्या नाम है आपका भैया? मेरा नाम मुकेश कुमार सिंह है। अच्छा, कहाँ के रहने वाले भैया? गौरीपुर। अच्छा, तहसील है भैया? तहसील प्रेमनगर। अच्छा, प्रेमनगर। और जिला? जिला सूरजपुर। अच्छा, सूरजपुर जिला। यहाँ से कितना किलोमीटर पड़ा भैया आपको आने में? यहाँ 400 किलोमीटर पड़ा है। 400 किलोमीटर आना? हाँ, आने के लिए और आना जाना दोनों कराया के 800 किलोमीटर पड़ेगा। अच्छा, तो क्या लेके जा रहे हैं भैया अपने शॉप से आप? यहाँ से हम लोग जा रहे हैं, यू पाइप लेके जा रहे हैं। अच्छा, स्पीकर लेके जा रहे हो और पेटी लेके जा रहे हैं। अच्छा, ठीक लगा सिस्टम भी आपको? बहुत बढ़िया लगा भैया। रेट वगैरह कैसा लगा भैया आपको? सब बढ़िया लगा भैया। ठीक है भैया, धन्यवाद बहुत बहुत आपको। तो जी भैया।